ज़्यादा चालाकी होशियारी करना चाहते हैं ना, वो रुक जाते हैं तो फिर प्रणाम पाते हैं। पंडित जी आ रहे थे, उनने घुंघरू की आवाज़ सुनी, उनने कान लगा के दीवार से सुनने की कोशिश करी। ब्याह पढ़ा के आ रही रात में देर में, वहीं चुपके रह गए। राधे राधे, मैं हूँ सौरभ। आस्था का दूसरा नाम ईश्वर। अगर मनुष्य को ईश्वर की लगन लग जाए तो वो सब कुछ छोड़कर भगवान की भक्ति में ही लग जाता है। उसे रात में भी भगवान सपने में दिखाई देते हैं। मैं इस वक्त हूँ कान्हा की नगरी वृंदावन में, जहाँ पर निधवन में आज भी भगवान श्री कृष्ण राधा जी के साथ रास रचाते हैं। मैं इस वक्त निधवन के पड़ोस में हूँ। आप देखेंगे ये निधवन है, जहाँ पर आज भी भगवान रास करने के लिए आते हैं। जो अब वृक्ष ये देख रहे हैं, ये गोपियों का रूप धारण कर लेते हैं रात में, और यही गोपियों के रूप धारण करने के बाद कृष्ण और राधा जी के साथ महारास करते हैं। तो हम ये जानेंगे कि यहाँ पर कहा जाता है कि रात में भगवान आते हैं। क्या पड़ोस में ये आवाज़ सुनाई देती है? हमारे साथ यहाँ पर एक बुजुर्ग अम्मा है, उनसे बात करेंगे। राधे राधे अम्मा। राधे राधे बेटा, राधे राधे राधे। क्या नाम है आपका और कितने वर्षों से आप यहाँ रह रही हैं? मेरा नाम किशोरी है। मेरे 60 साल हो गए यहाँ शादी हुए मेरे, और 60 साल से ही देख रहे हैं हम। यहाँ रोज़ रास होता है, और सब भक्तजन जो भी आते हैं छुप के बैठ जाते हैं। दिमाग से बिगड़ से रह जावे, कोई बोलेगा नहीं, बीमार रह जाएगा, अंत में ख़त्म भी हो जाए, ऐसे पागल जैसे हो जाए। तो सब विश्वास से है। राधा रानी, हमारी राधा रानी कोई ऐसे दर्शन दे देगी? ये तो प्रेम के भूखी हैं। तो अपने घर बैठो, घर पे दर्शन करो मन से, राधा रानी तो साक्षात दर्शन देंगे। जिस दुनिया में करना, ऐसे करना अच्छी बात नहीं है। डोलते हैं सब जगह करते हुए, हम पास में रहते हैं, हम सुनते हैं, देखते हैं, मालूम है हमको, लेकिन हम अपनी खिड़की नहीं खोलते, क्योंकि हमें विश्वास है, और विश्वास पे ही सब काम होते हैं। भगवान क्या है? विश्वास है। कितने वर्ष यहाँ पर हो गए? आपकी खिड़की भी निधवन की तरफ निकलती है। तो क्या आपको आवाज़ें सुनाई देती हैं रात में? सुनाई देती हैं, लेकिन बेटा हम खोलते नहीं। भगवान है, उनकी लीला है, वो लीला करें। उनकी लीला में क्यों हम परेशान करें? हम क्यों पाप के भागी बने? ये पाप ही तो है, वो अपनी लीला में मगन है। हम उनको डिस्टर्ब करेंगे तो पाप है हमारे लिए। जो भी पाठ पूजा करेंगे वो भी हमारा अनर्थ हो जाएगा। तो आपको सुनाई देती हैं यहाँ पर आवाज़ें? आवाज़ तो आवाज़ घुंघरू की, और कुछ नहीं। आवाज़ घुंघरू की ही सुनाई देती है ना। हम उनको देखते हैं, जो तो हमारा मन है, हमारे मन में भी भगवान आते हैं, हम सपने में भी देखते हैं। ऐसे तो नहीं है कि नहीं, सपने में लड्डू गोपाल हमारे पास खुद आते हैं। वास्तव में कह रही, मजाक की बात नहीं है। भगवान हमारे पास खुद आ जाते हैं, कहते हैं, लेकिन ऐसी बात, ऐसे ढूंढे से, करे से, खोज करे से वो कुछ नहीं। तो कितने वर्षों से आप इस तरह की घुंघरू की आवाज़ सुनाई देती है? किस तरीके की आवाज़ सुनाई देती है, बताइए। देखो, जैसे हम आए हैं, शादी है कि कुछ दिन तो देखो नहीं होता है ऐसा, है? रहते हैं ऐसे ही, पर इधर आना जाना काम घर में तो रहता ही है, तभी सुनाई देती है रात में। कैसी आवाज़ सुनाई देती है? ऐसी रहती है जैसे वो झींगुर जैसे होते हैं ना, झींगुर, गुन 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 की आवाज़, और बहुत रसीली आवाज़ है। वो ऐसी ना है बेकार जैसी हो। अच्छा, तो आनंद आता है सुनने में? आनंद आता है। अगर तुम 2 मिनट सुनोगे ना, तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये वास्तविक बात है, कई इनके देखा है, कई ने देखा है, खुद मैं अपनी भी कह रही हूँ। खड़े नहीं रह सकते 2 मिनट वहाँ। तो इतना आनंद की अनुभूति हो जाती है। आनंद की अनुभूति हो जाती है। कभी आपने ऐसा कोशिश नहीं करी कि मैं ऐसे अपने जंगले में नहीं। झाँक के देख लूँ कैसा है मेरा कान्हा? नहीं नहीं नहीं, भगवान के काम में ऐसे नहीं, और पापी बने हम अपने मन में घर में बैठ के आँख बंद करके ही सोच सकते हैं ये बात तो। लेकिन ये आज भी फैक्ट है कि बिल्कुल, हाँ। और राधा रानी सहन भी करती हैं, मंजन भी करती हैं। दांतन सुबह देखो टूटी कैसे मिलती हैं, 6 तारे के अंदर से कैसे निकालती है टूटी दांतन। कौन आ जाएगा? किसी की हिम्मत है? चाबी तुम्हारे पास है, तुम चाबी ले गए,
और खोल लो कैसे, विश्वास पे ही भगवान देखते हैं। विश्वास में देखते हैं। भैया वृक्ष बता रही है गोपियों का रूप धारण हाँ, करते गोपियाँ सब गोपियाँ ही तो हैं, सब गोपियों का रूप धर के रासलीला देखते हैं। इनके भाग्य हैं, वृक्ष के भाग्य हैं जो रात में रासलीला देख रहे हैं। अच्छे अच्छे कोई इंसान के साधु संत किसी की भी नहीं है। ये हैं साधु, जो साधु ने पहले खूब तपस्या करेंगे, वो ही साधु जी यहाँ पे आके सखी बने हैं। ऐसी कोई घटना जो आपके साथ हुई हो इस निधवन में, आपने कभी ऐसा सोचा हो? नहीं, हमें तो जानने को मतलब ही ना है, सोचने को मतलब ही ना है। लेकिन अब तय खाने में एक बार देखो, हमने तय खाने में बाबा पड़ा पाया। हाँ, जिस रंग महल के अंदर तय खाना है, बेहोशी की हालत में बाबा वहाँ मिले। तो शाम होते ही, रात होते ही अपने आप जंगला बंद कर देती है? नहीं, जो आवाज़ आती है ना, आरती हुई, आरती के बाद में ही आवाज़ लगाएंगे, बन के अंदर कोई हो तो बाहर आ जाओ। तो सब लोग निकल जाते हैं। जो कुछ ज़्यादा चालाकी होशियारी करना चाहते हैं ना, वो रुक जाते हैं। वो रुक जाते हैं तो फिर प्रणाम पाते हैं, तभी हमारी खिड़की बंद हो जाती है। फिर नहीं देखते आप? हाँ, फिर नहीं आती। आवाज आती है डेली? हाँ, आवाज़ डेली आती है, ये बात बिल्कुल फैक्ट है, एकदम सही है। और तुम हरदास जी के रूप को देखो, तुम 2 मिनट देख नहीं सकते हो, नैना से नैना मिला नहीं सकते तुम। तो समय लगभग कितना होता होगा जब आवाज़ आती है रात में? समय तो होगा 12 के बाद में। 12 के बाद ही आवाज़ आती है? हाँ, 10 बजे के जैसे सो नहीं, 12 पहले तो रासलीला करते हैं वो सेवा कुंज में। अच्छा। बिहारी जी सेवा कुंज, हाँ, निधवन में तुम बिहारी जी के स्वामी श्री हरदास, तो हरदास जी के पास तब आते हैं वहाँ रासलीला करके तुम, फिर यहाँ होती है जब तब देर हो जाती। तुमको मालूम हो गई सेवा कुंज के पास में एक पंडित जी आ रहे थे, और उनने घुंघरू की आवाज़ सुनी, उनने कान लगा के दीवार से सुनने की कोशिश करी, ब्याह पढ़ा के आ रही रात में देर में, वहीं के वहीं चुप के रह गए। कितने वर्ष पुरानी बात होगी? होगी 50 साल वाली। अच्छा। हाँ, आपको जानकारी है उसकी? हाँ। पूरी? सड़क पर ही बैठे रह गए पंडित जी, जो ब्याह पढ़ा के देर में लौटे। उनकी भी इच्छा हो गई कि चलो हम सुन लें। आपकी कभी ऐसी इच्छा नहीं? आपको तो ऐसे सुनाई दे जाती है? न थोड़ा डर लगे ना फिर मरने का, कि हम ऐसे ना जाए, जब हमको भगवान वैसे ही दर्शन दे रहे हैं, हमारे मन से ही हो रहे हैं, और मन से मन की लगन लगी है हमारी, तो आते हैं तो बस वही दर्शन कर लेते हैं हम। तो एक भजन भी है, मन से मन की लगी लगन, तो कोई सुना दो। वाह, मैं बोल नहीं तो ज़्यादा बोल भी ना पाऊंगी। अलवेलो अलवेलो एरियलवेलो सेल छवीलो विरज को, बाके बिहारी लाल, बाके बिहारी लाल की जय। कुंज बिहारी लाल की जय, श्री हरदास जी महाराज की जय। देखिए, अब तक हमारे साथ रही अम्मा, जिनका कहना है कि रात में डेली निधवन से इनके घर जो पड़ोस में है वहाँ पर घुंघरू की आवाज़ सुनाई देती है। लगभग ये बरसों से इन्हें आवाज़ सुनाई दे रही है, लेकिन इन्होंने देखने की कोशिश नहीं की। इनका कहना है कि जो कान्हा और राधा रानी नृत्य और महारास करते हैं उसे देखने की ज़रूरत नहीं है, वो तो सिर्फ अपने हृदय में है। बोलिए राधा रानी की जय। वृंदावन।